પોરબંદર તાલુકાના સિંગડા વિશ્રામ દ્વારિકા ગામે નવરાત્રી મહોત્સવનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે અહીં પ્રખ્યાત અને ભવ્ય ગોપાલજીના મંદિરના પટાંગણમાં સમસ્ત સિંગડા ગામ દ્વારા આ આયોજન કરવામાં આવે છે

आज का यह सुंदर नवरात्रि पर्व साधना का पर्व है संयम का पर्व है और विशेषता अपने द्वारा सत्कर्म करने का सुंदर मौका भगवान ने हमें दिया तो नवरात्र में जितना भी हो सके सत्य अहिंसा इत्यादि यम नियमों को पालन करते हुए भगवती की साधना करने का सुंदर मौका मिला तो श्री विश्राम द्वारिका सिंगड़ा के पवित्र पटांगण में गाँव के नवयुग नवयुग गर्भी मंडल के द्वारा सुंदर माता जी की आराधना स्वरूप गर्भी मंडल का सुंदर आयोजन है इसमें विशेषतः कन्याओं के द्वारा माता जी को प्रसन्न करने के लिए गरबा का आयोजन किया जा रहा है और हमारी एक प्रार्थना है समस्त भारत में समस्त देश में कि विश्व में शांति व्याप्त हो और नवरात्रि का पर्व सबको आध्यात्मिक उन्नति प्रदान करे सभी के मन से जो भरा हुआ है वह निकल जाए पूरे विश्व में शांति हो क्योंकि शांति का प्रचार केवल भारत से ही होता है धर्म के द्वारा ही शांति आती है धर्म एवं हतोहनती धर्मो रक्षता रक्षता क्योंकि जो व्यक्ति धर्म को पालन नहीं करता उसका विनाश निश्चित है जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है अपने हम सबको मिलकर के ये नवरात्रि का जो पर्व है यह संदेश देता है सत्य अहिंसा अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य संयम इत्यादि के द्वारा अपने जीवन को पवित्र करें जीवन पवित्र होगा तो आचरण पवित्र हो और तो देश अपने आप ही संस्कारवान और विश्व को शांति का संदेश देने वाला बनेगा और यहाँ सिंगड़ा में आयोजित श्री विश्व द्वारिका मंदिर के परिसर में गर्मी मंडल का जो आयोजन है उसमें आपका सबका स्वागत है बधाई अपने जीवन का उद्धार करने का भगवान गोपाल जी का दर्शन करके और उत्सव में भाग लेने का आप तो सबको हार्दिक आमंत्रण है जय जय सीताराम અહીં રમતા બાળકોને દરરોજ નાસ્તો આપવામાં આવે છે ઉપરાંત દશેરાના દિવસે યજ્ઞ કરવામાં આવે છે અને તમામ નાની બાળાઓને દસ થી બાર વસ્તુ ભેટ આપવામાં આવે છે ગયા વર્ષે તમામ ભેટની સાથે બાળકોને નાકમાં પહેરવા માટે સોનાના દાણા દરેકને આપવામાં આવ્યા હતા સાથે અન્ય ભેટ પણ આપવામાં આવે છે ધીરુભાઈ નિમાવત ગુજરાત ન્યૂઝ બગવદર